साथियों, आज दादी छलनी से पानी छान रही, तभी दीदी आकर छलनी को छीन कर ले जाती है और उन्हें काटने बैठ जाती है। तभी दादी ने दीदी से पूछा, लड़की तू पागल हो गई है, तू ये छलनी क्यों काट रही है? साथियों, तभी दीदी ने जवाब दिया, दादी आज जीजा घर पर आ रहे हैं और घर में एक भी घड़ी नहीं है। अगर उन्हें घर पर घड़ी नहीं दिखी तो जीजा पूरा घर सर पर उठा लेंगे, क्योंकि वह समय के अनुसार अपना पूरा काम करते हैं। इसलिए मैं दादी से छलनी को छीन कर जीजा जी के लिए घड़ी बनाने लगी। साथियों, अब जीजा के लिए घड़ी तैयार होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मैं श्राप देती हूँ, तेरी माँ मर जाएगी। अगर तू अपनी माँ को बचाना चाहता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता जी लिख दे। तो लास्ट में जीजा घड़ी देखकर